हेलो बच्चों, तो आज हम फाइलम टिनोफोर्स के एग्जांपल्स देखते हैं। फर्स्ट प्लीरोबेकिया, सेकंड टिनोप्लेना। इसको हम कैसे याद कर सकते हैं, क्योंकि दो ही एग्जांपल है तो हम इसे ऐसे याद कर सकते हैं। टिनोफोर्स परफेक्ट चॉइस, सी पी सी। प्लीरोबेकिया परफेक्ट, टिनोप्लेना चॉइस। तो आइए नेक्स्ट फाइलम देखते हैं बच्चों। नेक्स्ट फाइलम इज प्लैटीहेल्मिन्थ्स। फर्स्ट एग्जांपल टीनिया टेपवर्म, फेसियोला लिवर फ्लूक। सो टीनिया टेपवर्म को हम कैसे याद कर सकते हैं? टाइनी टाइगर्स। एंड फेसियोला लिवर फ्लूक को फाइंड लंच, टाइनी टाइगर्स फाइंड लंच।